सर, गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर। थैंक यू वेरी मच। सो ऑल आर देयर? यस सर। कल्याणी, हाय अंजलि, हाय, हेलो सर, हाय अंकिता, ज्योति जी, देन गणेश, विशाल, देन हेलो सर, हेलो सर, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर अमोल इज आल्सो देयर विद अस। ओके, so do you have any idea what exactly we are going to understand in this particular session? Any small idea about our strength, weakness, threats? Okay, SWOT analysis. We are going to talk about communication today. What we are going to talk, we are going to talk about communication. So let me play a small video for you first. Okay, I am sharing a small video with you. You just go through, it's just 2.5 minutes video. I was फिर मैं आपको explain करता हूँ what exactly we have bought for you. Okay. Can you please, Twinkle madam, allow me to share, because you are the host. I cannot share anything unless until you allow me to share. Yeah, I've done that. Cambridge English Empower is a new general English course for adults and young adults, which combines course content from Cambridge University Press with validated assessment from Cambridge English Language Assessment, providing a unique mix of engaging classroom materials, reliable assessment, and personalized online practice. The role of assessment in Cambridge English Empower is unique, and its learning-oriented approach means that assessment systematically supports and enhances learning, ensuring students make consistent and measurable progress. So, how does a typical unit of Cambridge English Empower work? Every student's book unit begins with a Getting Started page, which provides clear learning objectives. These also include striking images designed to intrigue and get the interest of learners. This page is followed by class lessons A and B, which provide core grammar and vocabulary input, plus a mix of skills. There are regular opportunities for emotional engagement and personal response, making learning more motivating and more memorable. These lessons are followed by class lesson C, which deals with functional language, preparing students for effective real-world communication. Language is presented through high-quality video filmed in the real world. At this stage, students are ready to take the unit progress test. There is a test for every unit of the course, covering the core grammar, vocabulary, and functional language. When the tests are taken online, students are automatically directed to extra interactive language presentations and personalized extra practice according to their scores. This means students focus on the areas which will really benefit them the most. After doing this targeted practice, students can take the test again and see the progress they've made. Back in the classroom, students do the final lesson of the unit, a mixed skills lesson which consolidates language from the unit and offers a special focus on writing. Each unit ends with a review and extension page. Cambridge English Empower also provides mid-course and end-of-course competency tests. After taking these tests online, learners are provided with a unique CEFR report, which reliably benchmarks them against the relevant CEFR level and provides clear evidence of progress made during the course. To find out more about Cambridge English Empower or to get in contact with a representative, go to cambridge.org/empower. Thank you very much for watching it. So interestingly, because I was learning your body language and I was analyzing, and aap logo ka kafi interest tha. So let me explain you about the course and first about myself. I am Kunal Dashottar and I did my MA in linguistics. आपने सुना है लिंग्विस्टिक्स के बारे में कभी? डू यू नो व्हाट लिंग्विस्टिक्स इज? इट इज स्टडी ऑफ लैंग्वेजेस. ओके, या सो आई वाज टॉपर ऑफ यूनिवर्सिटी एंड आई गॉट गोल्ड मेडल आल्सो फॉर दैट. सिंस 17 इयर्स आई एम डूइंग दिस पर्टिकुलर थिंग. आई एम टीचिंग एंड ट्रेनिंग पीपल नॉट ओनली इन इंग्लिश बट ऑल्सो इन पर्सनैलिटी, सॉफ्ट स्किल्स.
and to corporates also. I did training for corporates like Castrol, Tata Motors, Sandvik, Swedish company है जो engineering में काम करती है. यानी कोई भी एरोप्लेन सैंडविक के मटेरियल के बिना नहीं बनता, और माइनिंग में भी बहुत बड़ा उनका काम है. सो ऑल दिस बिग कॉर्पोरेट्स आई हैड वर्क्ड फॉर, आई हैड ट्रेन्ड देयर एम्प्लॉइज. एंड सिंस 17 इयर्स आई एम डूइंग दिस पर्टिकुलर थिंग. 3 इयर्स बैक आई केम अक्रॉस दिस पर्टिकुलर कोर्स नेम इज कैम्ब्रिज. क्योंकि इसके पहले हम भी जो सिखाते थे ना, ऑनेस्टली स्पीकिंग, हमारा फोकस ये रहता था ग्रामर अच्छा हो जाना चाहिए बच्चे का. सबका ये रहता है, सबको लगता है ग्रामर तो हमारा बहुत अच्छा है. अब मैं आपसे एक सिंपल सवाल पूछता हूँ, आप उसका आंसर दीजिए. जब हम ग्रामर बोलते हैं, व्हाट एग्जैक्टली इज ग्रामर? आप बोलोगे सर रूल्स जिससे लैंग्वेज बिल्ड होती है ना. तो फिर मेरा दूसरा सवाल है, हाउ मेनी टाइप्स ऑफ ग्रामर्स आर देयर? आप बोलोगे सर हमने तो एक ही सीखा है. तो आपने जो सीखा है वो सिंटैक्टिकल ग्रामर है. कौन सा ग्रामर है? सिंटैक्टिकल. सिंटैक्टिकल, ठीक है. जब देयर आर ऑलमोस्ट 10 डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्रामर इन लैंग्वेज, 10. जब लिंग्विस्टिक में गया तो मुझे भी पहली बार पता चला, मेरे प्रोफेसर ने मुझे पहला पीएचडी फ्रॉम बीएचयू, बोले सर कुणाल कितने प्रकार के ग्रामर होते हैं? हमें लगता है हम सिखाते हैं, हमको सब पता है ना. एक रहता है ना, अब यार टीचर, हम तो टीचर बन के गए थे, ऑलरेडी सिखाते थे, और 2014 में एडमिशन ले लिंग्विस्टिक्स में कि चलो एक आगे भी बढ़ते है करके. बोले कि नो, यही तो मिथ है. और फिर जब एक नई जर्नी की शुरुआत हुई तो पता चला कि लैंग्वेज वो नहीं होती जो हम देखते हैं, और सिर्फ सिंटैक्स को जोड़ लेना और ट्रांसलेट कर लेना. उन्होंने मुझे बताया कि देखिए ट्रांसलेशन से सीखने का जो तरीका है, या जो ये पहले वर्ब लगता है, बीच में वर्ब लगता है, सब्जेक्ट लगता है, ऑब्जेक्ट लगता है, ये तरीका ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के वक्त खत्म हो गया और भारत में आज भी चल रहा है सेकेंड वर्ल्ड वॉर. ये जो मेथड है ये बहुत प्राइमरी मेथड हुआ करती थी, अब लैंग्वेज बहुत आगे चलेगी. और क्यों चलेगी ये भी थोड़ा समझने की कोशिश करें. व्हाई लैंग्वेज वेंट अहेड? लैंग्वेज कॉन्स्टेंटली इवॉल्व होती है, लैंग्वेज फिक्स नहीं हो सकती. सबसे पहले ये बात को आप समझिए, जहां लैंग्वेज फिक्स होगी लैंग्वेज डाई होती है. जब मैंने एमए लिंग्विस्टिक्स किया तो हमें कैटेगरी रहती थी करंट लैंग्वेज, लैंग्वेज का साइकोलॉजी पे असर, साइकोलॉजी का लैंग्वेज पे असर, आपके दिमाग की प्रोग्रामिंग. इट इज नॉट प्रोग्रामिंग ऑफ योर टंग, इट इज प्रोग्रामिंग ऑफ योर माइंड. हाउ योर माइंड चेंजेस लैंग्वेज के साथ, आप में क्या बदलाव आते हैं. एंड वहां से इसकी जब शुरुआत हुई, पढ़ना शुरू किया. एंड व्हाई लैंग्वेज डाई? जहां वो फिक्स होगी वो मर जाती है. ऑल द लैंग्वेज विच हैज डाइड ये फिक्स रहती है, ये कॉन्स्टेंटली इवॉल्व होने वाली लैंग्वेज है. तो जो हमने स्कूल में सीखा था वो आज के डेट में उसका यूज नेटिव इसमें अलग हो चुका है. और इंग्लिश एक ऐसी लैंग्वेज है, यू ऑल नो दैट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. सो पीपल हैव दैट पर्टिकुलर फीलिंग कि नो वी नो इंग्लिश, आई डोंट डाउट योर एबिलिटी और अंडरस्टैंडिंग. द ओनली थिंग इज दैट वॉट एवर इंग्लिश यू नो, यू आर नॉट एनालाइजिंग हाउ मच इट हैज चेंज. अभी आपने देखा वीडियो में एक CEFR रिपोर्ट की बात की जा रही थी, That is common European standard. उन्होंने लैंग्वेज के स्टैंडर्ड बनाए हैं और नेटिव लोग उन्होंने उसमें एक्सप्लेन किया कि देखिए आपको पहले तो पिक्चर्स रहेंगे, आपको पर्सनल रिस्पॉन्स बोलना, एक स्ट्राइकिंग इमेज इमेजिन करना, और फिर सी सेक्शन में जो फंक्शनल इंग्लिश है. तो यू विल फाइंड कि रिटन इंग्लिश और जो हम सीखते हैं उसमें और जो बोलते हैं उसमें कितना डिफरेंस आता है. इट्स ऑल टूगेदर डिफरेंट. And many things where, though I am teaching it since 17 years, it was very new for me when I came across 3 years back of this particular course. तो वो इतना minutely ध्यान रखते हैं कि what is बोला तो गलत है, what's अभी what's बोला जाता है, apostrophe s लगाना है, because ये standard follow किए जाते हैं. अब ये कोई difficult चीज नहीं होती है. आपको what is बोलने की जगह अगर what's बोलना बताया जाए तो ये आपके लिए कोई डिफिकल्ट नहीं है, ये आपके लिए कुछ नया नहीं है. हमारे यहाँ पे लैंग्वेज टीचिंग का मतलब सिर्फ इतना हो चुका है कि बहुत डिफिकल्ट वोकैबुलरी बता दो, है ना, बहुत सा कुछ तो भी कठिन कठिन कुछ बता दो. इट्स नॉट एट ऑल, लैंग्वेज इज ऑलवेज इजी. बट वो जो छोटे छोटे चेंजेस होते हैं ना, वो जो प्रोनंसिएशन है, व्हाट्स कहाँ स्ट्रेस देना चाहिए, व्हाट्स गलत है, व्हाट्स
व्हाट इज, कैसे रनिंग में बोलना, फास्ट बोलना। हम अक्सर ये बोलते हैं कि जब हम इंग्लिश मूवी देखते हैं हमें बात समझ में नहीं आती, ये सबके कॉमन एग्जाम्पल एक्सप्रेशन रहते हैं, और हम हमेशा ये सोचते हैं कि वो फास्ट बोलते हैं। अगर आप किसी भी लैंग्वेज ट्रेनर की बात करो, उससे पूछो कि इंग्लिश जो लैंग्वेज है ये फास्ट बोली जाती, समझ में नहीं आती, तो ही विल लाफ। क्यों? क्योंकि वो ये जानता है कि हिंदी, मराठी और इंडियन लैंग्वेज ज्यादा फास्ट बोली जाती है, तमिल इज वन ऑफ द फास्टेस्ट, और इंग्लिश ये लोअर इसमें, स्लो इसमें आती है। वो 110, 120 वर्ड्स तक बोलते हैं, जब स्पीच जाएंगे तो 140 तक बोलते हैं। हम नॉर्मल पेस में 140 वर्ड्स पर मिनट बोलते हैं, 140, 160, 180 तक जाते हैं हम लोग, बट हमें वो प्रोनंसिएशन नहीं पता। अब आप में से कईयों का तो ये क्वेश्चन रहेगा कि सर व्हाट विल वी डू बाय लर्निंग ऑल दिस स्टफ, है ना। आप ये देखिए कि लाइफ और वर्ल्ड कितने फास्ट चेंज होता है, इट्स चेंजिंग सो क्विकली। आपको कल कौन सी नई अपॉर्चुनिटी मिलेगी किसी को नहीं पता। कोविड के पहले किसी ने नहीं सोचा था कि इतनी बड़ी बड़ी अपॉर्चुनिटीज आपके पास आके खड़ी हो जाएगी, इजंट दैट सो। अब फर्क कहां पे आता है ये देखिए, यू विल गेट अ करियर, यू विल गो अहेड, बट टू थिंग्स मेक डिफरेंस, टू सब्जेक्ट्स ऑफ योर स्कूल मेक डिफरेंस, टू स्पेसिफिकली, मैथ्स एंड इंग्लिश। अब आपका मैथ्स अगर अच्छा होगा और आपको बायोलॉजी में मैथ्स की जरूरत नहीं है, तो एक बच्चा इंग्लिश क्या डिफरेंस लेके आता है। इन नॉर्मल केस यू गो एंड एनालाइज, किसी एचआर के पास बैठी हो जाइए, मैं आंकड़ों के साथ बात करता हूं, मैं आपको कोई रोजी पिक्चर नहीं देने वाला, कोई गलत पिक्चर नहीं देने वाला। आप आपके पहचान के किसी एचआर के पास जाइए, बैठिए और पूछिए कि हाउ डू यू रिक्रूट एंड व्हाट डू यू सी। तो एक रहती है आपकी टेक्निकल कॉम्पिटेंसी, जो एक हम एग्जाम्पल लेके चले कि आपको 3, 4, 5, 6 का जो भी आपके इसका पैकेज है वो देती है। फॉर अ स्मॉल एग्जाम्पल 3 का पैकेज आपको एवरेज मिलता है अगर आपकी टेक्निकल कॉम्पिटेंसी में। अब वो 3 से 6 का जो सफर है वो कौन व्यक्ति तय करता है, ये आप देखिए। गॉट इट? इंडिया से यूरोप का सफर, या इंडिया से अमेरिका का सफर, या मिडिल ईस्ट का सफर, और 3 से 6 लाख का पैकेज का सफर, ये कौन से स्किल पे काम पे आता है, ये आपका एनालिसिस पहले होना चाहिए। वो हमेशा आपका कम्युनिकेशन रहेगा, और उसमें भी स्पेसिफिकली इंग्लिश का कम्युनिकेशन, रिटन ओरल रहेगा। ये देख लीजिए आप, अगर आप ड्राफ्ट कर सकते हैं आपकी लेवल ज्यादा है, एंड द कोर्स विच वी आर ऑफरिंग, ये तो आपको पूरा रिपोर्ट देगा कि आप यहाँ थे, आप यहाँ पे गए हो, और विद द नेम ऑफ कैम्ब्रिज असेसमेंट, कोई इसको क्वेश्चन नहीं कर सकता है। अगर कुणाल दशोत्तर देता तो ठीक है, हु इज कुणाल दशोत्तर, इजंट दैट सो। यू आर गेटिंग फ्रॉम द बिगेस्ट अथॉरिटी, वन ऑफ द बिगेस्ट अथॉरिटी इन वर्ल्ड फॉर इंग्लिश लैंग्वेज, एंड यू कैन डाउनलोड इट, प्रिंट इट, यू कैन पुट इट इन योर रिज्यूम, इन योर फाइल, कि दिस इज व्हाट आई हैड डन, और ये मेरा प्रोग्रेस है, मैं यहां से यहां तक पहुंची हूं, और उसको अपग्रेड ओवर करने के भी चांसेस होते हैं। दिस इज व्हाट एग्जैक्टली वी आर ऑफरिंग। सो कम्युनिकेशन इज द थिंग व्हिच मेक्स डिफरेंस। आप देखिए ना, यूट्यूब पे एक वीडियो बना बना के लोग 2-2.5 लाख, 2.5 लाख कमा सकते हैं, आप सोच सकते हैं। आप ये देखिए, कई हीरोइंस अचानक से ये मूवी से गायब हो गई, बट यू विल फाइंड देम ऑन इंस्टाग्राम। आप बोलते कि ये चल नहीं रहे, they are earning more than these all heroines jo itni mehnat karti hai on Instagram and Facebook, because they just know how to communicate by picture. To communication ek aisi cheez hai in this 21st century, and specifically ye jo hum online ka jo sab Facebook aur baki sab badh gaya hai, which makes a huge difference, and nobody knows how it's going to unfold. अब सबका सवाल रहता है, सर आज तो नहीं है ना, आज तो हमें फोकस करना तो पढ़ाई पे, कल हम कर लेंगे जब जरूरत पड़ेगी तब। तो फिर हमारे बड़े बुजुर्ग कह चुके हैं, जब प्यास लगी तो कुआं खोदो, तो पानी कहाँ से मिलने वाला है आपको। इट्स नॉट पॉसिबल, ऐसा नहीं होता है। लैंग्वेज टेक्स टाइम, यानी वो जादू की छड़ी नहीं होती है ना। ये अभी से अगर जैसे हम गणेश की बात करते, कुशल की बात करते, ज्योति अंजलि है, कल्याणी है, ज्योति दी है, आप सब की हम बात करते हैं, ओके? तो मेनी पीपल तन में भी है बैठे हुए, तो आज से आप शुरू करोगे
तो धीरे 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 आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस आएगा और विजन बनेगा। आप एक छोटी सी चीज ध्यान में रखिए, आपने जिंदगी में कभी भी वो चीज नहीं पाई है जिसको आपने दिमाग में इमेजिन नहीं कर पाए, आपको कभी नहीं मिला होगा, आपने उसको कहीं ना कहीं सोचा समझा इमेजिन किया है। ये मैंडेटरी है, ये साइंस है, इसमें कोई कोई कहानी नहीं मैं बता रहा हूँ, आप खुद ही एनालाइज कर लो। कभी ना कभी कोई जूते देखे तब जाके फिर आपकी खरीदने की इच्छा हुई, कोई घर कोई पैटर्न कुछ ना कुछ आपके ऊपर पड़ता है असर। इसलिए तो जो बच्चा बड़ा होता है उसकी क्या सोच बनती है उसके ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करता है कि नहीं करता है। कम्युनिकेशन वो चीज दिखाता है आपको, आपको इमेजिन करना सिखाता है, सोचना सिखाता है, आपको उस लेवल पे लेके जाता है। और इंग्लिश का कम्युनिकेशन आपको ग्लोबल बनाता है, क्योंकि भाई इतने बड़े एरिया में फैली हुई लैंग्वेज है, कहाँ कहाँ मौका नहीं मिलेगा। कई जगह अगर सिर्फ इंग्लिश की वजह से, आज चाइना इंडिया के, इंडिया जो चाइना को टक्कर दे सकता है उसे दो चीजों की वजह से दे पा रहा है। प्रोडक्शन प्रोडक्शन में तो हम आसपास भी नहीं है उनके, ओनली विथ अवर लिंग्विस्टिक कैपेसिटी, वो भी इंग्लिश स्पेसिफिकली, एंड सेकेंड इज अवर सॉफ्टवेयर। ये दो चीजें हैं जिसने हमें उसके खिलाफ टिका के रखा है, चाइना के खिलाफ। आप जाओ किसी से भी एनालिसिस कर लो, बोले कि दो ही चीजें हैं। जिस दिन चाइनीज लोगों ने इंग्लिश सीख ली ना, वो हमें कहीं का कहीं कभी भी पीछे छोड़ देंगे। दिस इज वॉट इम्पोर्टेंस। और ये जो कैम्ब्रिज का कोर्स बता रहा हूँ, ये चाइना के लिए डिजाइन हुआ था, वहां पर बहुत सक्सेसफुल हुआ, तो उसको ग्लोबल लेके गए। आई विश टू शो यू समथिंग मोर। This is what exactly this website looks like. ये मैं आपको लॉगिन से बता देता हूँ ताकि आपको पता चले कि what work we are doing. मैं आपको लॉगिन से बता देता हूँ, ये मेरा डैशबोर्ड रहेगा एंड what exactly we are talking about. तो ये आप देख रहे हैं ना, this is Cambridge University Press, Cambridge Assessment. Okay. So this is my login. This is the course which you will be having. अभी मेरा teachers का login है, आपको मेरे login में थोड़ा सा difference समझ मिलेगा, ज़्यादा नहीं मिलने वाला है. Okay, it will be very small difference. सिर्फ एक कुछ resources मुझे ज़्यादा मिलेंगे, कुछ आपको नहीं मिलेंगे, मेरे teachers के resources ज़्यादा रहेंगे. तो ये आप जब देखते हो तो यहाँ पे आपको अलग अलग लैंग्वेज दिखती है. देखिए कितने देशों में ये चलता है, इटली हो गया, रशियन हो गया, स्पेनिश हो गया, पुर्तगीज, ओके, टर्की. अब देखिए ये इंटरनेशनल लेवल का कोर्स है और उस तरीके से जो आपके काम का है. ऐसा नहीं इंटरनेशनल है तो हमको समझ में नहीं आएगा या बहुत डिफिकल्ट रहेगा, लेवल के हिसाब से रहता है और सबके लिए रहता है. आप यहाँ पे जब कोर्स चलेगा, बुक चलेगी, बुक के साथ साथ आप हर समय अपनी प्रोग्रेस टेस्ट दे सकते हो. एक यूनिट हुआ, टेस्ट दी, चेक किया कितना आया, जो नहीं आया आपकी स्पेसिफिक कमी कहाँ है, कोर्स की ताकत क्या है. आज आप नॉर्मल कोई भी आप चले जाइए, आपको पूरा ग्रामर बता दिया जाता है. क्या आपने कभी खुद भी एनालाइज किया है क्या कि आपकी एग्जैक्टली आप कहाँ पे लैक करते हो. एक छोटा एग्जाम्पल देते हो, टेंस आपकी प्रॉब्लम है कि नाउन की समझ आपकी प्रॉब्लम है, कि सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट आपकी प्रॉब्लम है, या फिर आपकी प्रॉब्लम वो सारी कुछ नहीं है ग्रामर, बल्कि उसको इम्प्लीमेंट करना है. यानी कभी कभी अंडरस्टैंडिंग अच्छी होती है, लैंग्वेज सिर्फ अंडरस्टैंडिंग है. सर हमें सेंटेंस बनाना आता है, फॉर्मूला याद है, कोई फर्क नहीं, कोई फायदा नहीं होता. आपको बोलते आता है क्या? तो एक होती है ग्रास करने की कैपेसिटी, दूसरी होती है डिलीवर. आपकी डिलीवरी कौन देख रहा है, उसको कौन चेक कर रहा है? तो यहाँ प्रोग्रेस टेस्ट में वो चेक की जाती है. हर एक इसकी देखिए 12 की 12 प्रोग्रेस टेस्ट, दो अटेम्प्ट, साल भर का एक्सेस मिलता है आपको इन चीजों का. ये ऑनलाइन वर्कबुक रहती है, अगर आप देखेंगे बहुत सिंपल तरीके से बनाया है. पहले क्वेश्चन बनाना अगर आपको हम सिखा देते हैं फर्स्ट यूनिट में, फर्स्ट यूनिट में क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन का वर्कबुक आता है. अब यहाँ पे आपको सेंटेंस नहीं बनाने हैं, आपको ऑप्शन. आप कंफ्यूज होते हो ना, हम जो बोलते सही है या गलत. तो हाउ मेनी चिल्ड्रन डज ही हैव, ही डज हैव किया तो गलत हो जाएगा. वेयर डिड यू मीट,
डिड मीट यू, डिड यू मीट, क्या सही रहेगा चेक करो. अरे दो सही है, कुछ गलत है, गलत है फिर से शुरू करो, तो फिनिश करो फिर स्टार्ट अगेन. स्लेट की तरह वर्क बुक, फिर से शुरू करो. जब तक ठीक नहीं आता प्रैक्टिस आप कर सकते हो, आपके हाथ में कंट्रोल है, टीचर के साथ साथ आपके हाथ में कंट्रोल है. ये हर एक चीज का होता है और ये बहुत डीप में है. हमारे पास जितना समय है मैं आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूं मैं कोर्स का. तो मैं दो चीजों पे आपको खासकर बात कर रहा हूं, एक है ये कोर्स और दूसरा कम्युनिकेशन. ये सिर्फ इंग्लिश नहीं, ये इंग्लिश कम्युनिकेशन का कोर्स है ये समझिए. और कम्युनिकेशन ये आपको 3 से 6 लाख का जो डिफरेंस है या 6 से 10 का जो डिफरेंस है वो कम्युनिकेशन ही लेके आता है. आपकी पढ़ने की, समझने की, बोलने की, प्रेजेंट करने की कैपेबिलिटी, आपकी कैपेबिलिटी कि आप किस तरीके से दुनिया को अपनी बात समझाते हैं, आपकी कैपेबिलिटी आप कैसे दूसरों की बात सही समझ के कम समय में आगे बढ़ पाते हैं. आप देखिए दुनिया कितनी फास्ट है, फेसबुक लाइव करते हैं लोग, सेलिब्रिटीज को क्या जरूरत पड़ी है, वो चाहते हैं कि कॉन्स्टेंट टच में रहे. आज आपने एक पैटर्न देखा होगा, ये सेलिब्रिटीज जैसे कोविड का लॉकडाउन वगैरह खत्म हुआ इनकी कितनी तस्वीरें आने लगी, हम मालदीव्स गए, हम इधर गए, हम उधर गए घूमने की. क्यों क्यों डाले? वो लोग होटल वाले पैसे दे रहे, गवर्नमेंट पैसे दे रही है इन्हें, गो एंड कम्युनिकेट, डरो मत, उनका टूरिज्म पे तो जिंदगी चलती है. आओ अब जैसे ही वो कोई देखता है कि अरे दिशा पाटनी चली गई, हमारी भी इच्छा जागृत हो जाती है. दिस इज कम्युनिकेशन और हमारा भी एक इमेज बनता है. ये छोटी सी बात वो लोग करके करोड़ों कमाते हैं, छोटी सी बात को समझ के. उनके पास भी कुछ फैक्टर देखिए, उनका फिजिकल हेल्थ है, कम्युनिकेशन है, समझ है, उनका इनकम कितना है. हम जिस जॉनर में खेल रहे हैं उसमें आप देखिए आप अपने आप को कितना ऐड कर सकते हैं, आपका इनकम कितना बढ़ेगा, ये बात आपको सोचनी है अपने फायदे की. तो पहली चीज आप ये सोचिए कि कम्युनिकेशन का महत्व क्या, जो मैंने आपको बता दिया है, और वाकई में आपकी इसमें डिफरेंस ला सकता है या नहीं ला सकता. आप भी जानते मैं भी जानता हूं, मैं कोई गलत बात नहीं बोल रहा, आपको अच्छी से पता है ये सच्चाई है. एक इंग्लिश का ऐड हो जाना आपके इसमें ऑलमोस्ट ट्वाइस का फर्क लाता है, ट्वाइस नहीं तो भी 30-40% का इंस्टेंट फर्क लेके आता है, नंबर वन. और इंग्लिश का मतलब सिर्फ इंग्लिश बोलना नहीं होता है, सही इंग्लिश बोलना भी होता है. कल ऐसी जिंदगी में नहीं सोचता आप चाहोगे, आपको अपॉर्चुनिटी तो हाथ में मिल जाए और फिर आप सोचो कि अरे यार ये अपॉर्चुनिटी मिल गई बस इतने से मैं रह गया, कि सब कुछ अच्छा, एवरीथिंग इज गुड, बट वी डोंट थिंक सो कि आप हमारे कम्युनिकेशन स्ट्रक्चर में कंपनी की फिट बैठ सकते हो. आपको उसके लिए वर्क करना पड़ेगा. आपने भी ऐसे कई एग्जांपल्स देखे होंगे कि सब अच्छा रहा, बस वो थोड़ा इंग्लिश हमारी अगर सही होती ना, हमारा कम्युनिकेशन इंग्लिश के साथ, मैं ओवरऑल कम्युनिकेशन की बात करूंगा, फुल कम्युनिकेशन, बोलना चलना बैठना इंग्लिश के साथ कैसे करना वो भी, हमारी जिंदगी वाकई में अलग होती, आज ये अपॉर्चुनिटी हाथ से नहीं जाती. तो आई होप आपको जो एक्सप्लेनेशन मैंने दिया समझ में आया होगा. आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मुझे तो आपको इतना ही बताना है अभी, ठीक है? आपके क्वेश्चन हो तो मुझसे पूछ सकते हैं. I would really like to answer that. If anybody has any questions, please go ahead. Yeah, even small, जो आपको बहुत छोटा लग सकता है वो भी आप पूछ सकते हैं, क्योंकि कोई क्वेश्चन छोटा नहीं होता. सर बोलिए. सर जैसे आपने बताया कि अभी एडवांस हो गया है इंग्लिश, मीन सम व्हाट इज जो बोलते हैं उसको व्हाट्स ऐसे बोलते हैं, तो इन इंडिया इट इज ओके टू स्पीक विद द प्रोफेशनल्स लाइक दैट इन व्हाट इज सो व्हाट्स करके ऐसे करके या फिर गिव मी सो गिव मी ऐसे लाइक दिस. लीग हो ना, मैं यही आपको समझा रहा हूँ. कम्युनिकेशन का मतलब ये नहीं होता है कि मैं आपको कुछ तो भी ऐसा बता दो, नहीं नहीं, कल से तुम लोग टॉर्टॉइज नहीं टर्टीज और अपनी इंग्लिश अच्छी बताओ, तो दुनिया को नहीं पता टर्टीज बोला जाता है, टॉर्टॉइज ही याद है, तो उसको मैं कभी नहीं बोलूंगा.
आप आउट ऑफ द लीग हो जाओगे. व्हाट इज द लीग जो आपको अब व्हाट्स बोलना है, ये आप मुंबई में जाइए वो ऐसी बातें करते. मेरा छोटा भाई मुंबई में काम करता है, वो सीएनबीसी नेटवर्क 18 में है, वो आके यहाँ पे मेरी गलतियां निकालता है क्योंकि उनका कॉर्पोरेट अलग चलता है ना, इसलिए मेरी इनकम और उसकी इनकम में ट्वाइस से भी ज्यादा का फर्क है. आप ये देखिए, मैं ऑनेस्टली आपको सारी चीज बता रहा हूँ बिकॉज आई हैड सीन दिस वर्ल्ड. I've been with professionals, ने कंपनियों में काम किया, ने बहुत सारी चीजें की है और मुझे पता है कि इसका फर्क पड़ता है. आप भी जानते हैं, कुछ लोग मानना नहीं चाहते वो बात अलग है या पोस्टपोन करना चाहते बात अलग है, बट दिस इज फैक्ट. अब मैं आपको छोटा सा सवाल पूछता हूँ, बस वो आखिरी क्वेश्चन पे खत्म करता हूँ, अंडरस्टैंडिंग ऑफ लैंग्वेज पे. आपको पता है ए और एन यूज किया जाता है, ए कहाँ यूज करते हैं, एन कहाँ यूज करते हैं, इतना बताइए. एन वोवेल्स के लिए, तो एन वोवेल्स के पहले, एन वोवेल्स के पहले और ए कॉन्सोनेंट के पहले. कॉन्सोनेंट, ठीक है. फिर मेरा दूसरा सवाल है, फिर आर के पहले, ऑनर के पहले एन क्यों लगता है? तो कोई बोलेगा सर एक्सेप्शन है. एक्सेप्शन कहाँ से आया, उसके पीछे लॉजिक बताओ. साउंड, आई थॉट साउंड. ज्योति जी एब्सोल्युटली राइट, क्योंकि ये वोवेल या कॉन्सोनेंट का हिसाब नहीं है, इससे बहुत छोटा सा है. मैं आपको फाइनली बता के, ट्विंकल ने मुझे बिल्कुल 20 मिनट दिए थे बट जस्ट 2 मिनट में वो आगे और लूंगा. तो प्रोनंसिएशन का डिफरेंस कैसे आता है ये थोड़ा सा आप समझ लीजिए. अगर मैं ए आई बोलूंगा ना, तो प्रोनंसिएशन में ए जहां खत्म होता है, आई का प्रोनंसिएशन वहीं से शुरू होता है, तो दोनों मिक्स हो जाते हैं, इसलिए उसको ब्रेक करने के लिए एन आई होता है. तो ये कुछ भी जो है ना, ये ऐसे रूल्स बना के याद रख लो, ऐसा नहीं होती लैंग्वेज. लैंग्वेज इज सो इजी कि आपको प्रोनंसिएशन सिखा दिया, आपको पता चलता है एन कहाँ लगाना, ए कहाँ लगाना. जैसे हम अच्छी बिल्कुल नहीं जानते कि एम एल ए के सामने एन लगता है. अगर मैं एन एम ए बोलूंगा तो एन लगता है, ये मैं बता रहा हूं. एन एम ए, अ एम ए नहीं बोल सकते आप, क्योंकि एम ए है अ अ अ. मनी का एम और एम ए का एम में फर्क है, फर्क है कि नहीं फर्क. तो एस पी के सामने भी एन लगता है और यूनिवर्सिटी के सामने ए लगता है, क्योंकि अम्ब्रेला का यू यूनिवर्सिटी का यू का प्रोनंसिएशन डिफरेंस है. तो ये प्रोनंसिएशन बेस्ड होता है. आप इतना से सीख लिए तो आपको रट्टा मारने की कभी जरूरत नहीं है. ये कम्युनिकेशन होती है, ये लैंग्वेज लर्निंग होती है. आपको एक लंबी लिस्ट बना के याद करने लगा दिया जाए तो कोई मतलब ही नहीं आता ना, वो तो क्या होगा, कौन याद करेगा और कैसे होगा. ये छोटी छोटी बातें जो बहुत बारीकियां रहती है, हम इन चीजों पे ज्यादा ध्यान देंगे जो आपको रियल नॉलेज की तरफ और रियल इम्प्लीमेंटेशन की तरफ लेके जाएगी. एक बार सीखो, बाद में कभी उसको हाथ लगाने की जरूरत नहीं. वंस डन, डन फॉर ऑलवेज. प्रैक्टिस करो, बेटर बनो, ऐसा है. सो बाकी की सारी क्वेश्चंस, जैसे अगर आप आएंगे तो उसके साथ हम ऐसी बहुत सी चीजें सीखेंगे, बहुत सा कुछ समझेंगे जो आपके लिए, मैं कह सकता हूं कि आपके लिए बहुत नया और आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगा इन ऑल द वे, राइट फ्रॉम इंग्लिश टू कम्युनिकेशन. इट विल कंप्रेस ऑल द 4 थिंग्स, रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग एंड लिसनिंग. चारों के बिना, जब तक चारों का इंटीग्रेशन काम नहीं होता, कम्युनिकेशन नहीं बढ़ता. सिर्फ राइटिंग से नहीं हो सकता, सिर्फ स्पीकिंग से नहीं हो सकता. वी रिक्वायर्ड इनपुट जो लिसनिंग और रीडिंग होता है, और आउटपुट जो राइटिंग और स्पीकिंग होता है. इसका कॉम्बिनेशन बहुत जरूरी है. लिसनिंग में 50,000 शब्द समझ सकते हैं, स्पीकिंग में 10,000 भी नहीं निकलते. कितना डिफरेंस है, ये साइंस बता रहा हूं आपका. यू कैन गो एंड चेक एनीवेयर. 50,000 वी कैन आइडेंटिफाई बाय लिसनिंग, बट नॉट इवन 10,000 वी कैन यूज बाय स्पीकिंग. इसलिए लोगों को लगता है हमको समझता है तो बोलते कुछ नहीं निकलता. दीज ऑल थिंग्स विच वी कैन टॉक इन दिस कोर्स और समझ सकते हैं. रेस्ट ट्विंकल मैडम विल टेक ऑन. आई हैव डन ओवर हियर. आई होप आई हैव गिवन सम वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन टू यू, एंड आई रियली लाइक द वे यू आर लिसनिंग, क्योंकि बॉडी लैंग्वेज बताती है कि आप सीरियस हो, है ना. Absolutely, sir. It was really helpful.
Thanks for giving importance of the communication to all these students, all these folks. Thank you so much for your valuable time. Thank you so much, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye-bye, sir. We will meet soon. Yeah. Thank you very much. Thank you, sir.